नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर केशव राठौर अपने यूट्यूब चैनल जेके होम्योपैथी सियोर में आपका स्वागत करता हूँ। हम एक बहुत ही कॉमन डिसीज़ के बारे में बात करेंगे, जिसमें कि सर्दियों में बड़ों से लेकर बच्चे तक सभी परेशान होते हैं और वो प्रॉब्लम है कफ़ की। कफ़ की समस्या के लिए होम्योपैथी में एक बहुत ही अच्छी रेमेडी है, जो कि आपको तुरंत आराम देती है। वो मेडिसिन है स्टिक्टा पी। स्टिक्टा पी का मदर टिंचर 10-10 बूंद 1 कप पानी में 3 से 4 बार लेने से इसमें तुरंत ही आराम मिलता है।